नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम एक प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग करेंगे जिसे हमने अमेज़न से मंगाया है। और ये इसमें आपको देख के ही मालूम पड़ रहा होगा कि यहाँ पर वायर्ड कीबोर्ड है एचपी का, जो कि है 150 वायर्ड कीबोर्ड। जब इसकी पैकेजिंग की बात करते हैं तो यहाँ पर कोई अलग से पैकेजिंग नहीं की है अमेज़न ने। डायरेक्ट इस पर सिर्फ टेपिंग है जो कि एचपी की तरफ से होगी। यहाँ पर केवल अपना उन्होंने टैग लगा दिया है और एड्रेस मेंशन कर दिया है, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी ख़राब पैकेजिंग है। पर वैसे कोई टेम्परिंग का कोई साइन नहीं है, इसलिए मैं इसको ओपन करके देखता हूँ। मेरे विचार से अमेज़न को इस पर एक अपना पैकिंग और करना चाहिए ताकि किसी तरह का कोई और डैमेज ना पहुँच सके। तो कीबोर्ड तो ठीक कंडीशन में है लग रहा है, कंडीशन ठीक है इसकी। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। और इसका प्रोडक्ट का अगर आपको डिस्क्रिप्शन देखना है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर चेक कर सकते हैं, वहाँ पर मैंने इसका लिंक दिया हुआ है। तो आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।